दोस्तों, अगर आप या आपके घर में कोई खर्राटे यानी स्नोरिंग की प्रॉब्लम से परेशान है और जैसे ही मतलब गहरी नींद में जाते हैं और खर्राटे स्टार्ट हो जाते हैं और बहुत तेज तेज आवाज़ आती है, तो अगर कोई स्पेसिफिक रीज़न नहीं है जैसे कि नेज़ल पॉलिप्स है या ओबेसिटी है या हार्ट की प्रॉब्लम है, तो होम्योपैथी की एक मेडिसिन आती है ओपियम। तो ओपियम 200 डेली रात में सोने से पहले एक बार लें और कुछ दिनों तक लेने से काफ़ी हद तक आपको इसमें आराम मिल जाएगा।